सुंदरबन के घने जंगल में मूसलाधार बारिश होने लगी। गरजते बादलों से आसमान फड़कने लगा। जोरों की हवा से जंगल के पेड़ बहुत हिल रहे थे। इसके घोंसले गिर जाने पर बहुत पंछी उदास होकर एक पेड़ के ऊपर टुनटुनी चिड़िया, कालू, बंटी कबूतर और टोनी चिड़िया सभी एक जगह बैठे हैं। टुनटुनी चिड़िया बारिश और हवा से डरती हुई अपने दोस्तों से कहती है, मैंने बहुत बार बोला था कि मिट्टी का घर ही अच्छा है। ऊपर से तुम सभी लोगों ने मेरा मजाक उड़ाया। अब देखो हमारी क्या हालत हो गई है। हाँ टुनटुनी चिड़िया, चारों तरफ खतरा ही खतरा छाया है। इतनी भयानक बारिश और जोरों की हवा में शायद हमारा मृत्यु कायम है। कहानी में आगे बढ़ने से पहले एक माँ जो खुद तो भूखी सो जाएगी लेकिन अपने बच्चों को कभी भूखा सोने नहीं देगी। दोस्तों, तो आज उस माँ के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि माँ से बड़ा संसार में कोई योद्धा नहीं। तो उनके लिए चैनल को सब्सक्राइब और लाइक तो आम ही बात है। हाँ टुनटुनी चिड़िया, जोरों की बारिश और जोरों की हवा से बांस की लकड़ियों का घर भी नहीं रहा। सिर्फ मिट्टी का घर ही हमें बारिश और गिड़गिड़ाहट से बचा सकता है। तुम तो बहुत बार बोली पर हमने नहीं सुनी। अब देखो तुम्हारी बात ना मानकर हम सब बारिश में भीगने की सज़ा भुगत रहे हैं। माफ़ कर दो टुनटुनी चिड़िया, अब हम क्या करें। हम सब तुम्हारी मदद करेंगे, सिर्फ अभी ही नहीं बल्कि हमेशा के लिए। बस अभी इस बारिश से हमें बचा लो। लेकिन अभी तो मूसलाधार बारिश में भीगी हुई मिट्टी से घर बनाना तो नामुमकिन है। लेकिन हम ऐसे बारिश में भीग भी तो नहीं सकते ना, तो हम क्या करें। मैं भी वही सोच रही हूँ। कालू भैया पहले घर बनाने के लिए पत्थर लाएंगे, फिर बंटी भैया मिट्टी लेके आएंगे। ठीक है टुनटुनी बहन, मैं अभी जाता हूँ। ये तो मेरे बाएं हाथ का खेल है। टुनटुनी चिड़िया ऐसा कहकर कालू कौवा उस पेड़ से उड़कर बारिश में भीगते और कड़कते बादलों से डरकर पूरा जंगल उड़ने लगा। जोरों की बारिश होने पर चारों तरफ बाढ़ का पानी ही था। उसे मिट्टी या पत्थर तो कहीं दिखाई ही नहीं देते थे। कालू कौवा घूम घूम कर थक हार कर वापस अपने दोस्तों के पास लौटता है। तभी बंटी कबूतर उससे कहता है, क्या रे कौवा, बहुत बातें बोल रहा था। ये तो मेरे बाएं हाथ का खेल है। अब बताओ कहाँ है पत्थर। कालू कौवा उदास चेहरा लेकर सभी को कहता है, इतनी बारिश में पानी ही रहेगा, ना मिट्टी और पत्थर थोड़ी ना मिलेंगे। सबको पता है कि तुम्हें पत्थर नहीं मिले और ना ही मिट्टी, लेकिन तू हमारी बात नहीं सुनता, इसीलिए हम सब चुप रहे। टुनटुनी चिड़िया के ऐसा कहने पर कालू कौवा चुप रह जाता है। इतने में आसमान से गिड़गिड़ाहट आकर उस पेड़ पर पड़ती है और फिर उस पेड़ को आग लग जाती है। सभी पंछी हवा में उड़ जाते हैं। आग जल रही थी और सभी पंछी डर गए थे। तभी टुनटुनी चिड़िया अपने मन में कहती है, लगता है इन सबको मेरी कीमत समझ में आ गई है। अब इन सबको परेशान करना ठीक नहीं। मेरे पहले से बनाए मिट्टी के घर में इन सबको मैं ले जाती हूँ, तब इन्हें मेरी दूरदृष्टि समझ में आएगी। उसके बाद बारिश में भीगकर जल रहे पेड़ को देखकर सारे पंछियों से टोनी चिड़िया कहती है, लगता है आज जल्दी बारिश कम नहीं होगी। बताओ ना हम सब क्या करें। हाँ टुनटुनी चिड़िया, बारिश तो बहुत जोरों की चल रही है। गरजते बादल हमें बहुत डरा रहे हैं। पता नहीं गिड़गिड़ाहट कब रुकेगी। चलो मैं तुम सबको एक जगह लेकर जाऊंगी। बारिश खत्म होने तक हम सब वहीं रहेंगे, ठीक है ना। टुनटुनी चिड़िया के कहने पर सभी पंछी खुश होकर सर हिलाते हैं। थोड़ी दूर जाने के बाद पंछियों को एक जगह मिट्टी का घर दिखाई देता है। सभी पंछी बहुत खुश होते हैं। चिड़िया के साथ सभी पंछी उस मिट्टी के घर में आते हैं और चिड़िया उस घर में बोनफायर जलाती है और सभी पंछी इस बोनफायर के नज़दीक बैठकर आग सेक रहे थे। टुनटुनी चिड़िया सच बोल, ये मिट्टी का घर तेरा ही है ना। हाँ मेरा ही है। उस दिन मैंने तुम सबसे बोला था, मगर तुम में से किसी ने मेरी बात नहीं सुनी। दिन रात मेहनत करके मैंने ये मिट्टी का घर बनाया। यही मिट्टी के घर ने आज हम सबकी जान बचाई है। टुनटुनी चिड़िया, सच में हम सब तुम्हारे बहुत एहसानमंद हैं। तुम्हारे जैसा दोस्त पाकर हम सब बहुत खुश हैं। अरे हम सब अब तक बारिश में भीगकर मर ही जाते, लेकिन तुमने हमें बचा लिया टुनटुनी। लेकिन अभी तो हमें बहुत भूख लग रही है, उसका क्या करें। अरे दोस्तों,
उसका भी पूरा इंतज़ाम मैंने करके रखा है। मुझे पता है तुम सबको क्या पसंद है, मैं अभी लाती हूँ। ऐसा कहते हुए टुनटुनी चिड़िया उस मिट्टी के घर में रखे चूल्हे पर खिचड़ी पकाती है और सारे पंछियों को खिलाती है और सभी पंछी खुशी खुशी वो खिचड़ी खाते हैं। टुनटुनी चिड़िया अपने दोस्तों को मूसलाधार बारिश से बचाकर अपने मिट्टी के घर में सबके साथ खुशी खुशी रहने लगती है।